ये देखें जी, इसको कार्ड जो हम रिपेयर कर रहे थे इसको अभी हमने फाइनल कर दिया है। इसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो आउट हो रही है 50 किलो हर्ट्ज़ के ऊपर। जो ये वाली आईसी है 3525 ये ऑसिलेट कर रही है और ये फ्रिक्वेंसी यहाँ पे आउट हो रही है ड्यूअल मॉसफेट वाले आईसी के आउटपुट पे, और ये हमारे पास डिस्प्ले हो रही है। ठीक है जी, ये अभी ऑपरेशनल है। ये वाला कैपेसिटर है, ये 4.7 यूएफ का कैपेसिटर लगता है यहाँ पे, इस जगह पे लगता है, ये ख़राब था तो ये भी हम चेंज करेंगे। और ये चेंज करके उसके बाद इसकी IGBT लगाएंगे और IGBT लगा के इस कार्ड को बॉडी के अंदर इंस्टॉल करके इसकी आपको टेस्टिंग चेक करवाएंगे। थैंक यू वेरी मच।